বন্দে গুরুপদ্বন্দ্বম ভক্তবৃন্দসমন্বিতম শ্রীচৈতন্য প্রভু বন্দে নিত্যানন্দসহোদিতম শ্রীনন্দনন্দন বন্দে রাধিকা চরণোদয়ম গোপীজন সমাযুক্তম বৃন্দাবন মনোহর বাঞ্ছাকল্পতরুবশ কৃপা সিন্ধু ব্যবচ পতিতানং পাবনেভ্য বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ মূকং করোতি বাজালং পঙ্গুং লঙ্ঘয়তে গিরিম ইয়ৎকৃপা তমহং বন্দে পরমানন্দমাধবম বৃন্দাবৈ তুলসীদেব বৈ পিয়া বৈ কেশবশ্চ কৃষ্ণভক্তিপদে দেবী সত্যবত্যয়ী নমো নমঃ নারায়ণ নমস্কৃত্য নরং চৈব নরোত্তমম দেবীং সরস্বতীং ব্যাসং ততো জয়ো মুদীর সংকীর্তনে কৃষ্ণ কথোপদেশে গৌরীপত্রস্য প্রকাশনে চ সদানুরক্ত গুরুভক্তিযুক্ত ভক্তি প্রমদাক্ষ জগদ্বরুণ ধৈর্যম সদা পরিভবগ্ন ভবিষ্যদোহম তীর্থাস্পদম শিব বিরঞ্চনুতম শরণ্যম ভীতাতিহম পুনতপালভবদ্বিপুতম বন্দে মহাপুরুষতে চরণারবিন্দম ইৎপাদপল্লবনখচন্দমনি ছটায় বিস্ফুজিত কিমপি গোপবধূস্বদর্শি পূর্ণানুরাগরসসাগর সারমূর্তি সারাধিকাময়ী কদা কৃপাং করোতি শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ সিয়াদ্বৈত গদাধর শিবাসাদি গৌরভক্তবৃন্দ শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ সিয়াদ্বৈত গদাধর শিবাসাদি গৌরভক্তবৃন্দ হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম হরে রাম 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 হরে আজানুলম্বিত ভুজৌ কনকাবদাত সংকেতনৈকপিতরৌ কমলায়তাক্ষ বিশ্বাম্বরৌ দ্বিজবরৌ যুগধর্মপালৌ বন্দে জগৎপ্রিয়করৌ করুণাবতারো হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম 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 হরে নমামি গঙ্গে তব পাদ পঙ্কজম সুরাসুরৈর্বন্দিতো দিব্যরূপম ভুক্তিং চ মুক্তিং চ দদাসিনিতম ভাবানুরূপেণ সদা নরানম গঙ্গাতরঙ্গরমণীয়জটাকলাপম গৌরীনিরন্তরবিভূষিতবামভাগম নারায়ণ প্রিয়মনঙ্গমদাপহারম বরানসিপুরপতি ভজবীশনাথম বাগীশযশ্ববদনে লক্ষ্মীর্যশ্ব চ বক্ষসি যস্যাস্তি হৃদয়ে সম্বিত ত্বম নৃসিংহমহম ভজে হরে কৃষ্ণ
Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Prayena Deva Munayo Sabhi Mukti Kama Maunam Charanti Vijanena Parartha Nishtha Naitan vihaya kipanan vimumukshayeko Nanyam tadasya saranam brahmato nupashe Gauriya Goshtipati Srisila Bhakti Siddhanto Saraswati Goswami Thakurji ne bataye Hum Jagadvasi ko bahut udveg diye Akkaitab हरि भजन कराने के लिए अकैत्व हरि भजन कराने के लिए वास्तविक सत्य कथा बोलने गया तो वो लोग हमको दुश्मन समझा। श्रील भक्ति सिद्धांत तो सरस्वती गोस्वामी ठाकुर जी ने बताए हम अकैत्व हरि भजन कराने के लिए जगतवासी को वास्तव सत्य कथा बोला मजबूरी था इसलिए वो लोग हमको दुश्मन समझे। जगतवासी परम सत्य वस्तु से बहुत बहुत दूर चले गए। ये आम आदमी जगतवासी परम सत्य वस्तु से बहुत बहुत दूर चले गए। ये लोग इतना दूर चले गए कि ये लोगों का सामने वास्तव एब्सोल्यूट ट्रूथ अप्राकृत जगत का वास्तव सत्य कथा बोलने जाओ तो ये लोग भयभीत हो जाता है। क्यों ऐसा बोल रहा है? अच्छा बात बोले जिसमें मजा आए थोड़ा। साधारण आदमी इतना भूखा है ये लोग समझता ही नहीं एक संत महात्मा का क्या ड्यूटी है। What is the actual duty of a genuine sadhu? एक वास्तव साधु का क्या पहचान है, लक्षण क्या है? ये लोग समझता नहीं। शास्त्रों में बताया गया अपराकृत जगत का जो वास्तव सत्य वचन ये कहना ही संत महात्मा का ड्यूटी है। तमाम दुनिया मेरा खिलाफ चले जाए फिर भी गुरुचरण का छत्र छाये में खड़ा होकर वही अकुत्तव निष्ठुर सत्य वचन मेरे को कीर्तन करना है। इसमें अगर किसी का तकदीर अच्छा है तो समझ पाएगा, जीवन जिंदगी को बदल डालेगा, और बाकी आदमी तो उल्टा समझेगा, इसमें करने का कुछ नहीं है। जो श्लोक देके शुरुआत किया था श्रील प्रह्लाद महाराज जी का कहना है नृसिंह भगवान के सामने, ये ठाकुर जी अक्सर देखा जाता है कि संत महात्मा जंगल में चले जाए, निर्जन में चले जाए अपना मंगल का प्रयास के लिए। प्रह्लाद महाराज कह रहे हैं कि देखो ठाकुर जी, प्रायेण देव मुनयो सब मुक्ति कामा मौनम चरंत विजनेन परार्थ निष्ठ। सिर्फ अपना मंगल करने के लिए समाज संसार को छोड़कर जंगल में चले जाते हैं, बस चुपचाप भजन करके सॉरी छोड़ देते। प्रह्लाद महाराज कह रहे हैं कि ठाकुर जी हम इतना स्वार्थी नहीं हैं, आई एम नॉट सो सेल्फिश। हम ये सब असुर बालक मेरा सामने बैठा हुआ है, ये लोगों का मंगल विधान करना चाहता है, और आप साक्षात मंगल का आकार वस्तु हो, आप छोड़ के इन लोगों को कौन मंगल करे।
প্রায়েণ দেবমুনয়ো সবিমুক্তিকামা মৌনম চরন্তি বিজনেন প্রার্থনিষ্ঠা নৈতান বিহায় কৃপণান বিমুমুক্ষুয়েক নান্যাম তদস্য শরণম ভ্রমত অনুপাসে। তুম ছোড়কর ইন লোক রাস্তা তো কই হই নি, অন্তিম গতি তো ঠাকুরজি আপকাহি চরণ হ্যাঁ। আর এ লোক বেচারা হ্যাঁ, সমজতাই নেই কিস রাস্তে পে জানা হ্যাঁ, সচ্চা মার্গ পর চলে তো আপকা জিন্দগি বহুত বহুত বিপত্তি আ সকতা হ্যাঁ, বহুত বহুত বিপত্তি, তমাম দুনিয়া আপকা খিলাফ চলে যায়। লেকিন গৌরী অগষ্ঠীপতি ভক্তি সিদ্ধান্ত সরস্বতী গোস্বামী ঠাকুরজি নে বতায়ে, ইফ দ্য হোল ওয়ার্ল্ড গোয়িং এগেনস্ট মি স্টিল আই এম গোয়িং টু সিং দ্য সেম অ্যাবাউট দ্য সেম অ্যাবসলিউট ট্রুথ। হাম একই পরম সত্য কা বারে মে বতাতে চলেঙ্গে, আগর পরম পুরা দুনিয়া মেরা খিলাফ চলে যায় ফির ভি মেরা কোই চিন্তা নহি হ্যায়। ये एक वास्तव साधु का पहचान है। आम आदमी इतना बोका है वो समझता नहीं। ये देखो ये साधु इतना प्रवचन कर सकता है ऑल ओवर द वर्ल्ड, व्हाई ही कैन नॉट स्पीक सो सॉफ्ट वर्ड, किस लिए बोल नहीं सकता? अगर नरम प्रवचन करे तो बहुत माला मिलेगा, बहुत प्रणामी मिलेगा, पूरा दुनिया आएगा। इतना समझ नहीं है, इतना बेवकूफ़ है ये एक संतो, कितना उसका स्वार्थ की बाहर है, कोई भी सेल्फ इंटरेस्ट नहीं है, जबकि पूरा दुनिया ये कथा सुनने के लिए तैयार नहीं है। और मज़ेदार बात बोले तो तमाम दुनिया तुमको प्रणामी देंगे, माला देंगे, बहुत सारे सम्मान मिले, ये सब उपेक्षा करके कितना सैक्रिफाइस है, सो फुलिश, इतना सारे बेनिफिट इसका उपेक्षा करके वो आप कैतव जगत का सत्य वचन बोलने जाए तो उसके कितना बड़ा सैक्रिफाइस है। दोज आर फुलिश पीपल, दे कैन नॉट अंडरस्टैंड। प्रभुपाद जी को एक क्वेश्चन किया गया तार्किक आदमी, पहले ही बोला था लॉजिकल इंटरप्रिटेशन कैन नॉट स्टैंड इन अ वे ऑफ दैट एब्सोल्यूट ट्रूथ। अगर अपराकित जगत में जाना चाहते हो तो तर्क बंद करो, तुम्हारा बहुत बुद्धि है मैं जानता हूँ, कोई काम का नहीं है जड़ जगत में तुम्हारा ये बुद्धि काम में लगे, लेकिन अपराकित जगत में कभी भी तुम कामयाब नहीं हो पाओगे। बार बार बोल चुके हैं, जितना मनी पावर है, जितना मैन पावर है, जितना एजुकेशन पावर है, ऑल यू कैन पुट टुगेदर बट स्टिल यू कैन नॉट कम आउट सक्सेसफुल, संभव नहीं। इसका नाम है अपराकित जगत का तत्व, अदक्षय तत्व। प्रभुपाद जी को पूछा गया, प्रभुपाद एक्चुअली संतों का पहचान क्या है, एक शब्दों में बताओ, बहुत सारे शास्त्रों का बात है हम समझ नहीं पाते, एक शब्दों में बताओ कि संतों का पहचान क्या है। पोपा जी ने बताया, देखो अगर जिंदगी में देखोगे एक संत साधु महात्मा अपना जीवन जिंदगी सारे निछावर कर दिया ठाकुर जी का चरणों में, और वो दुनिया का मंगल के लिए हर वक्त उसका अंदर में प्रयास प्रचेष्टा बने रहता है। प्रभुपाद जी ने बताया जो भगवान का नाम, भगवान का धाम, भगवान का सब कुछ, भगवान का भक्तों का, भगवान का धाम का, या तो भगवान का संबंध में जड़ जगत के जितना आदमी हैं सब लोगों का मंगल के लिए हर वक्त चेष्टान्वित है, हर वक्त चेष्टा कर रहे हैं, हर वक्त, कैसे लोगों का मंगल होगा? पोपा जी ने बताया जब देखोगे ऐसा महात्मा है
हर वक्त 2400 घंटा में लगे हुए हैं किसी जगत का मंगल हो और किसी भी बहाने भगवान का सेवा में लगे हुए हैं, भगवान का नाम का सेवा, भगवान का धाम का सेवा, भगवान का भक्तों के सेवा हर वक्त, तब सोचोगे ये वास्तव भक्त है, ये मिलना असंभव है। दुनिया में पूरा छानबीन कर लो, ऐसा मिलना बहुत मुश्किल है। जो अपना लाभ पूजा प्रतिष्ठा सम्मान को उपेक्षा करके दुनिया का मंगल के लिए अप्राकृत जगत का एब्सोल्यूट जो प्रवचन है वो देना चाहता है, प्रहलाद महाराज जी कह रहे हैं कि ठाकुर जी हम निष्ठुर नहीं हैं, हम स्वार्थी नहीं हैं। हम स्वार्थी होते तो आपने कितना बार आपने पूछा प्रहलाद कुछ ले लो, प्रहलाद मैं आया हूँ तुम्हारे खातिर, कुछ मांग लो मेरे से, कितना बार आपने बोला। लेकिन हमने क्या कर दिया ठाकुर जी, कुछ नहीं चाहिए, बस आप आ गया, आपका दर्शन हो गया, आपने कृपा किया बस, और कुछ नहीं चाहिए हमको। फिर भी बार बार नृसिंह महाराज भगवान कहने लगे, अरे कुछ तो ले लो, कुछ तो ले लो, मैं आया है, मेरा तो इज्जत। प्रहलाद महाराज, ठीक है ठाकुर जी, आपका अगर इच्छा है, बार बार कह रहे हो कि आपका तो ठीक है, तो एक दान मानता हूं मैं, एक दान। वो कौन सी दान है? कामानाम हृदि संग्रहो भवतस्तु विनेवरम। अरे महाराज क्या बात है, नृसिंह भगवान परेशान हो गया, भक्तों का क्या विचार है। प्रहलाद महाराज ने कहा, ठाकुर जी आपका भी सम्मान रहे, मेरा भी इज्जत बचे, आपने बार बार बोला मांग लो, कुछ मांग लो, कुछ मांग, ठीक है आपका सम्मान है, तो एक मेरा कामना है, एक आपसे प्रार्थना है, वर मांगता हूँ। वो क्या? कामानम हृदि संग्रहो भवतस्तु विनेवरम। ऐसा आशीर्वाद दे दो ठाकुर जी, मृदय हृदय में कभी कामना वासना का उत्पत्ति ना हो। हैरान हो गया नृसिंह भगवान, ऐसा वरदान दे दो ठाकुर जी, मेरे हृदय में कभी किसी भी हालत से हमारा हृदय में कोई कामना वासना का उत्पत्ति ना हो, अंकुरोद्गम ना हो, बस बंद हो जाए। क्यों तू आम सेवा करने के लिए आए? हम अगर प्रभु से कुछ मांगे तो ये तो निस्वार्थ संबंध नहीं बने, आपका साथ मेरा संबंध तो निष्कपट संबंध है, निश्चल संबंध है, कोई कामना वासना का संबंध तो है नहीं, कोई स्वार्थ का संबंध तो है ही नहीं, इसलिए ये बार मैं मांगता हूँ, बस इतना कर दो ठाकुर जी। प्रहलाद महाराज जी ये बार मांगा ठाकुर जी से, और पक्का संत का पहचान क्या है जगतवासी समझ नहीं पाते। पहले शुरुआत में बोल दिया, देखो जगतवासी परम सत्य वस्तु से बहुत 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 दूर चले गए, इतना दूर चले गए, इतना दूर चले गए, उन लोगों का सामने ये सब अकैत्व सत्व प्रवचन करने जाओ तो वो लोग भयभीत हो जाता है। ये सब बोलने का क्या दरकार है महाराज, ये सब दरकार नहीं, खुद थोड़ा मजा का बात बोलो जिसमें थोड़ा प्रशांतियाँ है। कोई कोई तो इतना भी समालोचना करता है कि देखो ये कभी भी जीवों को दुख देना छोड़ेंगे नहीं प्रवचन के द्वारा, इतना तक कह देते हैं। दुर्भाग्य है, लोग जानते नहीं हैं, ये लोगों का तकदीर खराब है, इसलिए जानता नहीं ये क्या कह रहे हैं, ये लोग जानते नहीं क्या कह रहे हैं। ऐसा
एब्सोल्यूट ट्रूथ जो है अप्राकृत सत्य, संतों का जीवन अगर परम सत्यों में प्रतिष्ठित नहीं है तो साधु ही नहीं है। भगवान सत्य स्वरूप है, भगवान का स्वरूप है सत्य, और संत महात्मा अगर परम सत्यों में प्रतिष्ठित ना हो तो ये संत महात्मा नहीं है, नहीं हो सकता। हमारा गोरियाबंड में एक एक बड़ा बड़ा महात्मा भक्ति विनोद ठाकुर से लेकर प्रभुपाद, क्या ये लोग जंगल में घुसकर माला नहीं कर फेरने का अवसर नहीं था क्या? ये लोग किवार बंद करके अंदर में माला कर लेते, जगत में नाम फैला जाए। महाराज 300,000 नाम करता है, घर से निकालता नहीं, इतना वैराग्य है। लेकिन पोहबा जी क्या किया, भजन का साथ साथ जगतवासी को भजन में लगाने के लिए अपना तमाम जिंदगी भर ये अप्राकृत जगत का एब्सोल्यूट ट्रूथ का बारे में बोलना शुरू कर दिया, शुरू किया था ना। और पंचतत्व चैतन्य महाप्रभु, नित्यानंद, अद्वैत, तो सब पंचतत्व आकर प्रभुपाद जी को आदेश किए, आप प्रचार करो, जगतवासी को समझाओ, ये लोग उल्टा रास्ता पे जा रहा है, ये लोग जानता नहीं। जिसका जटा बड़ा है, जिन्होंने मोरिन मोनी रख लिया, जिन्होंने कि सिर्फ दूध पीता है कुछ नहीं पीता है, जिन्होंने कि फल पाता है कुछ नहीं पाता है, ये सब बड़ा साधु है। कितना इडियट है ये समाज, जानता ही नहीं। इसमें तो नाम फैलेगा ना, फल खाता बाबा, दूध पीता बाबा, मौनी बाबा, अरे क्या काम का, क्या काम का है? ठाकुर जी को संत संतुष्ट करने जाओ, इसका मतलब है ठाकुर जी का जो आदेश है ये पालन करना पड़ेगा। तुम्हारा भजन तो लोग दिखाने के लिए नहीं है, लोग दिखाने के लिए है तो कुछ भी करो, लेकिन ठाकुर जी का आदेश पालन करने जाओ तो आपके क्या करना पड़ेगा, ठाकुर जी जो चाहता है वो, लेकिन आपने तो वो कह किया नहीं। ठाकुर जी क्या चाहता है कि मेरा कथा बोलो, आचरण करो, मेरा कथा बोलो। भागवत में जन्मादस्य यतोन्मयादि तो राश्चर्य सभीज्ञ सराठो, ये श्लोक में भी यही बताया। व्यासदेव जी महाराज कह रहे हैं कि सत्यम परम धीमहि, सत्यम परम धीमहि, यही तो बताया ना। कभी प्रवचन हो भागवत का पूरा सुन पाओगे, व्याख्या तो होना ही पाता है, ऊपर ऊपर का छोड़ देता है कितना गहरा अर्थ है। व्यासदेव गोस्वामी कौन है? साक्षात भगवान का सक्तावेश अवतार। व्यासदेव गोस्वामी कोई ऑर्डिनरी आदमी नहीं है, साधारण आदमी नहीं है, कोई साधारण मणि ऋषि नहीं है, साक्षात भगवान का सक्तावेश अवतार। और श्री व्यासदेव जी महाराज स्वयं बता रहे हैं कि सत्यम परम धीमहि, धीमहि सत्यम परम धीमहि, इसमें एक रिक्वेस्ट है तमाम जगतवासी को। व्यासदेव गोस्वामी बुला रहे, आप लोग आ जाओ, आप लोग सब आ जाओ, हम एकत्रित होके मिलित रूप में वो सत्य वस्तु का ध्यान करें। इसीलिए सत्यम परम धीमहि, हम सब एकत्रित मिलकर ठाकुर जी का चिंतन करें, ध्यान करें। आ जाओ, आप आ जाओ। व्यासदेव गोस्वामी गोइंग टू इनवाइट द होल वर्ल्ड, कम ऑन। अगर व्यासदेव गोस्वामी स्वार्थी है, स्वार्थ पर है, तो बोलना चाहिए था सत्यम परम धैमो, हम ध्यान करेंगे, सिंगुलर नंबर। किसी ने विचार नहीं किया, विचार है ही नहीं, विचार बोल के कुछ विषय है ही नहीं। इतना सस्ता हो गया संत समाज और आदमी हंसी उड़ा रहे, दुनिया का आदमी खिल्ला उड़ा रहा है, खिल्ली। जब भक्ति विनोद ठाकुर जी ने बताए, काम क्रोध में उलझे हुए आदमियों के द्वारा
तुम जो सोसाइटी फॉर्मेशन करोगे मठ मंदिर निर्माण करके चेष्टा करोगे, उसमें आप कामयाब नहीं हो पाओगे। भक्ति विनोद ठाकुर जी ने बताया, हम देखे एक भी मेरा शब्दों भक्ति विनोद ठाकुर प्रभुपाद का बाहर नहीं है, फिर भी हमको बहुत आक्रमण का सामना करना पड़ा। जबकि एक बात हम बाहर नहीं बोला, सस्ता बात नहीं बोला, जिसका विचार है वो समझ ले। भक्ति विनोद ठाकुर जी ने बताएं, काम क्रोधों में उलझे हुए आदमियों का एक सोसाइटी बनाओ, मठ मंदिर बनाओ, उसमें कोई आदर्शमय शिक्षा समाज में आप प्रचार नहीं कर पाओगे, बिकॉज यू हैव नो आइडियलिज्म योर सेल्फ, हाउ यू कैन। तुम्हारा पास कोई आदर्श है, जला हुआ आदर्श हो, तुम जो जगत का सामने तुम्हारा सच्चा बोलने का हिम्मत है, नहीं तो कावार का मापिक पीछे भागो चले जाओ, तुम्हारा बोलने का हिम्मत नहीं है। भक्ति विनोद ठाकुर जी ने बताए, काम क्रोधों में उलझे हुए आदमियों के द्वारा जो सोसाइटी मठ मंदिर निर्माण करोगे, इसके द्वारा समाज में कोई वास्तव शिक्षा का प्रसार आप नहीं कर पाओगे, उल्टा समाज का आदमी थुक्कार देंगे तुम्हारा शरीर पर। भक्ति विनोद ठाकुर जी ने बताए, हम खुलकर दिखा देंगे। आम आदमी इतना दुर्बल है, आम आदमी इतना दुर्बल है, ऑर्डिनरी आदमी इतना वीक है, हो सके तो हरिनाम लिया, हो सके तो दीक्षा लिया, हो सके तो एकादशी पालन करे, हो सके तो तीर्थ स्थान में गया, परिक्रमा भी लगाया। भक्ति विनोद ठाकुर कह रहे, स्टिल दे आर वेरी वीक, एनी मोमेंट दे कैन चेंज देयर डिसीशन, दे कैन चेंज देयर लाइफस्टाइल। अजाबिल का कहानी देख लो, कितना सुंदर ब्राह्मण घर का लड़का है, लेकिन माया इतना प्रभावशाली है, किसी को सत्य में प्रतिष्ठित नहीं होने देंगे। बी केयरफुल अबाउट दैट। भगवान गीता में इसलिए बता दिया, मोह माया दुरात्तया, हमारा माया को जय कर लोगे, हिम्मत भी नहीं है तुम्हारा अंदर में। ममो माया दुरात्तया, और एक रास्ता है, ममे वो ये प्रपद्यन्ते माया मेतम तरन्ति ते, जो हमारा चरण में 100% 100% शरणागत हो गया, वो माया का बाहर, वो माया का बाहर जा सकता है, बाकी नहीं। भगवत चरण में 100% शरणागति, हाउ इज दैट पॉसिबल? वेर एज यू कैन नॉट सी सुप्रीम लॉर्ड को देख सकते हो, जो वस्तु को आप देख नहीं सकोगे, जो वस्तु को आप सोच भी नहीं सकोगे, जिसका बारे में इनकॉन्सिवाइबल, उसको आप भजन कर लोगे, हाउ इज दैट पॉसिबल? जो वस्तु दिखाई नहीं पड़ता है, जो वस्तु चिंतन करके हमारा चिंता का अंदर आता नहीं, किसी भी हालत से उस वस्तु का भजन आप कर लोगे, इतना इजी है। रास्ता तो एक ही है, इसीलिए तो प्रहलाद महाराज का शिक्षा का अपराकित अमूल्य उपदेश का माने क्या है, ये खोलने के लिए बैठा है। पहला दिन भी बता दिया, जब शुरुआत किया, मेरा ये दुष्ट मन आपका कथा में नहीं लग रहा है, और आपका पास जाने का तो एक ही रास्ता है, पक्का संत महात्मा का मुखारविंद से हरिकथा, क्योंकि हरिकथा तो आसमान में नहीं रहेगा, हरिकथा का आधार, आचरण का आधार तो संत महात्मा ही होता है। और हमारा मन तो दुष्ट है, किसी भी हालत से आपका कथा में नहीं लग रहा है, तो ठाकुर जी इसी हालत में कैसे आपका पास जाएं? कथम तब गतिम बिमि स्वामी दीनहा, हम दीनहीन है, काम क्रोध लोभ मोह मद आश्चर्य भरपूर है, अब ऐसा हालत में कैसे जाए आपका पास? ये थोड़ा ठिकाना बताओ, रास्ता बताओ। इसको काल भी खोला था, इसका मतलब है प्रहलाद महाराज कह रहे हैं कि ठाकुर जी आपका जो प्रवचन होता है, वास्तव प्रवचन, आचरण मुखी प्रवचन,
ये तो संत महात्मा का मुखारविंद जो होता है, क्योंकि ठाकुर जी तो अपना कथा नहीं बोलेगा, बोलेगा ठाकुर जी अपना प्रवचन देना शुरू कर देगा? कभी नहीं, ठाकुर जी कभी अपना प्रवचन नहीं देते, ठाकुर जी अपना प्रवचन नहीं देते हैं। इसलिए भवाप वर्ग भम भवाप वर्ग भमत यदा भवे जनस्य तर्हि अच्युत सत्समागम सत्संगम जर्हि तदैव सद्गतौ परावर ईशे त्वयि जायते रतिः। कभी सुनोगे इसका व्याख्या पागल हो जाओगे। अगर दिल में सच्चा भावना है तो मेरा इधर आना कभी भी फजूल नहीं होगा, ये भागवत स्पर्श करके बोल के जाता हूँ। अगर दो आदमी सुना है तो उसका मंगल का रास्ता इस जन्म में नहीं तो अगले जन्म में होगा ही, मेरा बात झूठा नहीं होगा कभी। जितना भी चेष्टा करो तुम कुछ नहीं कर पाओगे। ये अनंत ब्रह्मांड भ्रमण करते करते जो चैतन्य चरितामृत में बताया गया, ब्रह्मांड भ्रमित कोनो भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसादे पाए भक्ति लता बीज। ब्रह्मांडों को भ्रमण करते करते कभी राजा कभी प्रजा कभी भिखारी हैं कभी पशु पक्षी, भक्ति में ठाकुर कीर्तन में बताए पशु पक्षी हुए था कि स्वर्गे बा निरये तब भक्ति रहु भक्ति विनोद हृदय, भक्ति में ठाकुर बताए। ठाकुर जी आपका भक्ति बने रहे मेरा अंदर, यही लाभ है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आप तो करते रहे, फाइनल अकाउंट ड्रॉ करते रहे, प्रॉफिट एंड लॉस, व्हाट इज प्रॉफिट व्हाट इज लॉस, एक साधु इसका परवाह नहीं करते। लाभ पूजा प्रतिष्ठा में पेशाब टट्टी कर देते हैं, कोई परवाह नहीं करते। और दुनिया का आदमी हर वक्त प्रॉफिट एंड लॉस का अकाउंट फाइनल अकाउंट ड्रॉ करते रहते हैं, हमारा क्या लाभ हुआ क्या नुकसान हुआ। तुम क्या जानोगे तुम्हारा क्या लाभ क्या नुकसान, तुम अगर खुद जानोगे तो साधु का सामने आने का तो जरूरत है ही नहीं। अगर तुम अपना मंगल को कर लोगे तो यू कैन डू इट, गो टू होम, व्हाई यू कम टू मी। अपना मंगल का चिंता तुम कर सकोगे तो कर लो, लेकिन तो ये तो जिंदगी में हो ही नहीं सकता, शास्त्रों का विचार ये नहीं। बद्ध जीव अपना मंगल का रास्ता खोलने जाए उसमें हजारों हजारों गुना लाखों गुना अमंगल कर डालता है। बद्ध जीव अपना मंगल का रास्ता अपना अपने आप खोलने जाता है उसमें सौ गुना लाखों गुना अमंगल कर डालता है, क्योंकि मंगल का स्वरूप इसको पता नहीं, मंगल क्या होता है। वो सोचता है करोड़ रुपया मिल जाए तो मंगल का स्वरूप मिल गया, अरे ठाकुर जी कितना कृपा किया, ये मंगल का स्वरूप जानता है। धन संपत्ति आए घर का और क्या, कष्ट मिटे तन का, जय जगदीश हरे, यही तो माला माल हो जाए। ठाकुर जी का आने का पास क्या दरकार है, यही तो, यही तो प्रार्थना है ना, जब समाज का क्या प्रार्थना है, और दूसरा कोई प्रार्थना तो है ही नहीं। इसका लिए भगवत भजन करने का भी कोई जरूरी है, हाँ भगवत भजन करो, के शास्त्र में बताया अगर काम क्रोध है सब कुछ है फिर भी दूसरा भजन मत करो, ठाकुर जी का ही भजन करो। लेकिन मेरा कहने का मतलब ये ठाकुर जी का भजन करके लाभ क्या है, अगर काम क्रोध अगर सब बने रहे सब कुछ पहले का माफी तो क्या फायदा है। जब भी शास्त्र में बताया कि देखो तुम्हारा पास कामना वासना है सब सब कुछ है, अकाम सर्व काम वा मोक्ष काम उदार थि तीव्रेण भक्ति योगेण जजेत पुरुषम परम जजेत, एफर्मेटिव है, आदेश किया है, अकाम सर्व काम वा मोक्ष काम उदार धि, तुम्हारा अगर कोई कामना वासना है नहीं, अकाम सर्व काम सर्व काम कामना वासना भरा हुआ है,
ठीक है चलेगा महाराज, लेकिन अंतरात्मा जो है उसका साथ डुप्लीसिटी मत करो, सिंगल कंडीशन। क्या बोला? वो भी पालन नहीं कर सकते, ऑलवेज पॉलिटिक्स गोइंग ऑन इनसाइड हार्ट। अंतर और बाहर समान होनी चाहिए, बाकी जितना वीकनेस है आज नहीं तो कल उतर जाएगा, लेकिन पहला चीज ही नहीं है। अकाम हो सर्व काम वा मोक्ष काम उदार दी तीव्रेण भक्ति योगे न जजे तो पुरुषम परम। जो कुछ भी हुआ तुम्हारा जिंदगी में, लेकिन इट इज द एडवाइस ऑफ श्रीमद् भागवत जी महापुराण। भागवत जी महापुराण का यही उपदेश है, आदेश है, कुछ भी है तुम्हारा अवस्था, अकाम हो सर्व काम वा मोक्ष काम उद, मोक्ष चाहता है, मुक्त तो बिल्कुल माना है भक्ति शास्त्रों में, मोक्ष कामना होनी नहीं चाहिए, तो भक्ति तो नहीं है। इसलिए जो कुछ भी है अगर तुम्हारा अंतकरण सरल है, उदार धी, धी मतलब तुम्हारा विचार विवेचना अगर सरल है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, कोई डुप्लीसिटी नहीं है, तो भागवत का ये उपदेश है, ठीक है चलेगा, भागवत भजन ही करो, भगवान का भजन ही करो, दूसरा कोई भजन मत करो, क्योंकि कामना वासना है तो खुद जगह बोलो, खुद जगह बताओ ठाकुर जी मेरा ये कामना है। क्या उसका नौकर चाकर जो है गणपति महाराज जी देवी जी इनको बता रहे क्या काम तुम्हारा, जबकि ठाकुर जी बताए गंगा दुर्गा दासी मोर महेश किंकर, चैतन्य भागवत में देखना ध्यान से, चैतन्य महाप्रभु कह रहे हैं कि गंगा दुर्गा दासी मोर महेश किंकर, गंगा दुर्गा सब मेरा दासी है, हम महेश मेरा नौकर है, प्रभु कह रहे हैं कि हमको पूजो, हम सब दे देंगे, कोई चिंता नहीं। फिर भी आदमियों का भी विश्वास ही है नहीं, बिल्कुल विश्वास है नहीं, क्या करें। शास्त्र में बताया गया कि देखो ये जो बद्ध जीव जितना हैं सारे दे आर वेरी वीक, क्यों? एक दिन पहले बताया था भगवान का अनंत शक्ति है, अनंत शक्ति का आधार है भगवान। भगवत तत्व तो क्या है? पर अनंत अनंत शक्ति का आधार भूता, आधार भूतो, भूता नहीं स्त्रीलिंग हो जाएगा, अनंत शक्ति का आधार है ठाकुर जी। लेकिन ये अनंत शक्ति को बेसिकली तीन भाग में डिवाइड किया जाए। अनंत शक्ति है, दूर से सुने भगवान अनंत, भगवान का अनंत शक्ति है, लेकिन बेसिकली तीन कैटेगरी में भाग किया जाए। हमने उस दिन एक दिन पहले बताया था चित शक्ति, जीव शक्ति और माया शक्ति। चित शक्ति मतलब चिन्मय, ट्रांसेंडेंटल, जिस बारे में दो दिन पहले बोला था। साइंटिस्ट लोग चिंता कर रहे हैं कि इफ मैटर इज देयर देन एंटी मैटर मस्ट बी देयर, साइंटिस्ट लोगों का विचार है, हो ही नहीं सकता, वो है ही है, हम पकड़ नहीं पाते, लेकिन है, अगर मैटर है तो एंटी मैटर जरूर है, इसका नाम ही है चिन्मय, जो जगत का एक्सपेरिमेंट के द्वारा पकड़ा नहीं जाता। चित भूमिका में ट्रांसेंडेंटल अप्राकृत, ये अप्राकृत जगत है, वैकुंठ जगत से लेकर गोलोक वृंदावन सारे, जैसे नवद्वीप धाम वृंदावन सब चिन्मय है, ट्रांसेंडेंटल अवॉर्ड, जहाँ ठाकुर जी विराजते हैं अलग अलग रूप से, भक्तों का जैसा भाव है वैसा ही दर्शन देते ठाकुर जी,
प्रहलाद महाराज को नरसिंह रूप से दर्शन दिए, है ना, बरहा रूप से दर्शन दिए किसी को, नारायण रूप से दर्शन दिए किसी को, दिए ना। जैसे तुलसीदास जी का सामने वृंदावन में, तुलसीदास जी ज्ञान गुदरी का सामने भजन कुटीर है ठाकुर तुलसीदास जी का, इतना भजन किए, इतना भजन किए, सामने ठाकुर जी आके खड़ा हो गया नंदलाला। तुलसीदास जी महाराज कह रहे हैं कि महाराज आप तो दर्शन दिए हो, मालामाल हो गया हम, बहुत खुश, लेकिन विनती है। क्या विनती? अगर आप राम स्वरूप में मेरे को दर्शन दोगे तो अच्छा बनेगा, क्योंकि मेरा राम स्वरूप में निष्ठा है। है तो आप एक ही है, तो आप एक ही, लेकिन अगर राम स्वरूप में दर्शन दोगे तो मैं पूरा कृपा मानूं आपका। ठाकुर जी तुरंत बंसी को छुपा लिए और राम रूप में दर्शन दे दिए। बहुत सारे श्लोक चर्चा करते रहता हूँ वृंदावन में, इधर उधर कभी सुनोगे देखोगे, जैसा जैसा भाव है उसी भाव का अनुसार ठाकुर जी दर्शन देते रहते हैं। तो सारे अपराकृत जगत में नृसिंहदेव का वैकुंठ जगत में जगह है, वराहदेव का, राम जी का, सारे एक एक स्वरूप में, जिसका जिस स्वरूप में निष्ठा है भजन करने के बाद वो वहाँ पहुँच जाए और ठाकुर जी का साथ संबंध जोड़ के सेवा में लग जाए, यही तो विधान है ना। दैट इज कॉल्ड सिद्धि। सिद्धि मतलब तो ये नहीं कि इतना बड़ा जटा बन गया सिद्धि हो गया, जिसका जितना बड़ा जटा है वो बड़ा सिद्ध महात्मा है। और प्रभुपाद का तो जटा नहीं था, वो साधु नहीं है, भक्तिविनोद ठाकुर का जटा नहीं है। बड़ा दुखी हो जाता हूं मैं, मिनिमम विचार भी नहीं है समाज का, वो क्या भजन करे कैसे करे। ये जो बताया ठाकुर जी का अनंत शक्ति, ठाकुर जी अनंत शक्ति का आधारभूत, लेकिन ये शक्ति को तीन कैटेगरी हैं बेसिकली। ऐसे है तो अनंत शक्ति, बेसिकली चित शक्ति, जीव शक्ति और माया शक्ति। माया शक्ति का व्याख्या भी हमने उस दिन किया था, दो दिन पहले, भगवान का जो अंतरंगा शक्ति, इंटरनल पोटेंशी, दैट इज एक्चुअल अंतरंगा शक्ति भगवान का। इसके अलावा इसको छोड़कर और एक शक्ति है बोलकर महसूस होता है, लेकिन ये भगवान का अंतरंगा शक्ति नहीं रहने से उसका एग्जिस्टेंस नहीं रहता। मेरा बात समझा नहीं? उस दिन बताया था और भूल गया। भक्तिमय तो कह रहे हैं कि भगवान का जो अंतरंगा शक्ति, इंटरनल पोटेंशी, अंतरंगा शक्ति ये वास्तव शक्ति है, और अंतरंगा शक्ति का बाहर एक दूसरा एक शक्ति है बोलकर महसूस होता है, लेकिन वो अंतरंग शक्ति अगर एब्सेंट हो जाए, नहीं रहे, तो इसका कोई कीमत नहीं, वो भी ऑफ हो जाएगा। हमने उस दिन बताया था जस्ट लाइक शैडो, जैसे आदमी सूर्य भगवान का सामने खड़ा हो जाए तो पीछे एक शैडो पड़ेगा, लेकिन आपका जड़ बॉडी, जड़ शरीर अगर नहीं रहे तो कोई शैडो पड़ने का तो कोई चांस नहीं। ऐसा ही है, इसका मतलब है अंतरंगा शक्ति का छाया शक्ति है दुर्गा, जिसका आराधना में आप लगे हुए। धनम देही जन्म देही जसो देही मातर, बोल रहे हैं ना, ये मैया का सामने दे, ये दे दे दे, इतना नंगापन है, खाली दे दे दे, खाली बोल रहा है दे दे, इतना भिखारी है, खाली दे। नंगापन कभी समाप्त नहीं होने वाला तुम्हारा, तुम्हारा नंगापन कभी समाप्त नहीं होने वाला। कैसे समाप्त होगा? भक्ति है तब तो समाप्त होगा। मई भक्ति रही भूतानाम अमृतत्वाय कल्पते, जब भक्ति रूपी अमृत मिल जाए तब आपका अंदर में सैचुरेशन आ सकता है, नॉट बिफोर दैट। कुछ भी हो तुम,
हमारा कुछ आता जाता नहीं, खाली दो दो दो, खाली प्रार्थना दो। लेकिन भक्त लोगों का क्या प्रार्थना है, वृंदावन में गोपियों के क्या प्रार्थना है, ब्रजवासियों का, ठाकुर जी लो लो, ले जाओ ले जाओ ले जाओ, सब ले जाओ, हमको कुछ नहीं चाहिए, यही तो प्रार्थना है ना, यही तो वास्तव भक्त का तो यही प्रार्थना है, ठाकुर जी ले लो, सब ले लो, मेरा कपड़ा लेना इच्छा है ले लो, मैं नंगा रहूं कोई बात नहीं, आप संतुष्ट हो जाओ, आप प्रसन्न बन जाओ, हो जाएगा, इसी में मेरा कामयाबी है भजन का, इसी में कामयाबी है ना। इसे शास्त्र में सुंदर बताया, अरे अगर हमारा ये प्रयास प्रचेष्टा के द्वारा ठाकुर जी खुद संतुष्ट हो जाए, क्या मैं बहाना बनाने के लिए तपस्या में बैठ जाऊं, मेरा बात समझा नहीं, अगर मेरा प्रयास प्रचेष्टा, किताब लिखना, प्रवचन देना, ये सब माला सब कर, कैसे जगत काम, इसी में अगर ठाकुर जी ज्यादा रिच जाए, संतुष्ट हो जाए, क्या हमको तुम्हारा दिखावा तपस्या में बैठ जाए, कि दरकार तो है नहीं, अगर मेरा तपस्या के द्वारा ठाकुर जी संतुष्ट नहीं तो तपस्या भी क्या काम का है। जब ही चैतन्य महाप्रभु ने बताया था ना, अरे असुर लोग भी तपस्या करता है, क्या होता है उसमें, कौन बताया था, हम बताया, चैतन्य महाप्रभु बताया, जाओ देखो गुरु वैष्णव अनुगत में देखो, चैतन्य महाप्रभु खुद बताया, क्या समझता है तू, दूध पीता है तपस्या करता है, सोचता है कि हम मिल जाए, इतना इजी है, असुर लोग भी तपस्या करता है, जो तपस्या का बराबरी कोई मुनि ऋषि भी नहीं कर सकता है, हिरण्यकशिपु जो तपस्या किया है, लिखा है न भूतम न भविष्यति, न भूतम न भविष्यति, कभी कोई कर नहीं सका, कर भी नहीं सकेगा दुनिया में, कौन बोला, ब्रह्मा जी स्वयं बोला, हिरण्यकशिपु को, तू जो तपस्या किया, ये तपस्या अनपैरेलल अनबीटन, ये तपस्या का बराबरी कोई नहीं कर सकता, कोई ऐसा तपस्या नहीं, ना तो किया ना ही तो की करेगा फ्यूचर में, न भूतम न भविष्यति, उसमें क्या फायदा हुआ, हिरण्यकशिपु का क्या फायदा हुआ, फायदा हुआ कुछ, फायदा हुआ कि नहीं, नहीं हुआ, हुआ फायदा हुआ कुछ नहीं है, अंतिम में सॉरी छोड़ना पड़ा, तुम्हारा तपस्या तुम रख दो बैंक में डिपॉजिट, हमारा तपस्या का जरूरी नहीं, जितना सारे बोका आदमी है ये सबका पीछे दौड़ रहा है, समझता नहीं, अपना शरीर का मांस काट के सकनी पुत्रो भजन किया था ना केदारनाथ में अलकानंद का सामने, लेकिन अंतिम में क्या हुआ, शंकर भगवान सामने आ गया, शंकर भगवान का तपस्या शकुनी पुत्रो, और शंकर भगवान प्रकट हो गया, पहले नहीं प्रकट हुआ था, जब अपना शरीर का मांस काट कर आग में देना शुरू कर दिया सुहा बोल के, तो शंकर भगवान प्रकट हुआ, अरे किस बात का तपस्या है, मैं प्रकट हो गया हूं, क्या मांगे, बोल मांग ले, उन्होंने मांगा ठाकुर जी मैं जिसका सिर पर हाथ रखूं वो ध्वंस हो जाए, अरे शिव जी बोला क्या सा वरदान है, ये भी कोई वरदान हुआ, बोले ऐसा वर दे दो जिसका सर पे मैं हाथ रखूं वो ध्वंस हो जाए जल के तुरंत, ठाकुर जी ब्रह्म शंकर भगवान क्या बात है, ये कैसा वरदान है, बोला हाँ हमको यही चाहिए, ठीक है ले ले, जब दे दिया वरदान तो शंकर भगवान का सर पर हाथ रखने के लिए भाग रहा है, शंकर भगवान ये क्या आपद आ गया कहां से, अरे मैं ही वर दिया मेरा पीछे दौड़ रहा है मेरे को मरने के लिए, क्या कारण है, गौरी हरण लाल सहा, गौरी को हरण कर लेंगे, ये गौरी को मैं भोग करूं, पार्वती को, ये पागल का सामने पार्वती रख के, पार्वती है तो क्या काम का है, मेरा सामने रहे, गौरी हरण लाल सहा, गौरू के हरण कर लेंगे, शंकर को मार डालो,
शंकर भगवान दौड़ना शुरू कर दिया, कहाँ जाए यहाँ वहाँ दौड़ते दौड़ते कपड़ा खोल गया, ठाकुर जी को शरण किया, ठाकुर जी मैं तो आपत में फंस गया कहाँ करे, ठाकुर जी वामन रूप से पकड़ के सामने गया, ए शकुनी नंदन भागते क्यों हो दौड़ते क्यों, अरे रुको रुको मेरा समय नहीं, अरे सुनो तो सही इतना संदिग्ध सुंदर शरीर है तुम्हारा क्यों इतना कष्ट कर रहे हो, किसका पीछे भाग रहे हो, वो देख रहे हो भाग रहे हैं, मेरे को वरदान दिया था अभी भाग रहे हैं, अरे तुम भी ऐसा इतना बुद्धिमान हो शकुनी नंदन तुम जानते नहीं हो, वो ससान मसान में रहता है पागल बाबा है, उसका भी कोई वरदान का कोई कीमत है, हो तुम उसका पीछे दौड़ के अपना शरीर को खराब कर रहे तो क्या करे, अरे तुम बोका हो अपना सर पर हाथ रख के देखो झूठा कहीं का वो अपना सर पर हाथ रख दिया धंस। कहने का मतलब है तपस्या बहु लोग कर सकता लेकिन वो तपस्या का द्वारा व्हाट इज द आउटकम, व्हाट यू मीन टू से, तपस्या का द्वारा क्या चाहते हो तुम, गौरी मठ का अवदान बोलने नहीं बोलने का समय नहीं मिला, ये हमारा नुकसान नहीं आप लोगों का नुकसान है, बने रहो ये नुकसान में परे रहो, गौरी मठ का अवदान क्या है बोलने जाए तब आप समझोगे, जिसका बारे में हमने बोलना शुरू कर दिया, ठाकुर जी खुद कह रहे हैं शास्त्र में है पद्म पुराण में, आराधितो यदि तपसस्ततस्किम नाराधितो यदि तपसस्ततस्किम अंतर्वाहिर यदि तपसस्ततस्किम नान्तर्वाहिर यदि तपस, अगर ठाकुर जी संतुष्ट है ही है मेरा ऊपर तो दिखावा में तपस्या करके क्या करूं, ये श्लोक का माने हैं, और ठाकुर जी संतुष्ट नहीं हैं मैं बहुत तपस्या कर दिया इसका भी क्या कीमत है, और ठाकुर जी ऐसे ही मेरा ऊपर संतुष्ट है मेरा सेवा के द्वारा तो मैं दिखावा तपस्या करके क्या करूं कोई कीमत है, और हमारा अंतर बाहिर में अगर ठाकुर जी स्फूर्ति प्राप्त है तो तपस्या बाहर में दिखा के मैं क्या करूं, और ठाकुर जी अंतर बाहर में कहीं भी जगह नहीं है तपस्या करके भी मैं क्या फायदा, किसी का अंदर में गौड़िया मठ का जो वास्तव आदर्श हो किसी का, एक एक आदमी 40, 50 साल, 60 साल गुजर लिया, बोलो गौड़िया मठ का क्या अवदान, बैठो सामने बोलो, एक शब्द बोल नहीं पाएगा, गौड़िया मठ का कीपा हो तब बोल पाओगे, नहीं तो एक शब्द निकालेगा नहीं, गौड़िया मठ क्या है क्या देना चाहता है, जीवों का जो डिवीजन हमने जीवों का बारे में जो शक्ति का बारे में हम बताना शुरू कर दिया, चित शक्ति जीव शक्ति और माया शक्ति, चित शक्ति है अप्राकृत जगत का जो ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड अप्राकृत जगत, इसका विनाश गठन पूरा अप्राकृत जगत का जो कुछ भी है, उस दिन बोला था ना वैकुंठ जगत का एक धूलिकण और ये जगत का इन्फिनिटी मेटेरियल ब्रह्मांडो, ये जगत का इन्फिनिटी मेटेरियल ब्रह्मांडो को एक जगह रख दो, आई वैकुंठ जगत का एक धूलिकण को एक तरफ रख दो, इसका कीमत बहु बहुत है, ये जड़ जगत में ये जो गैलेक्सी वे इसमें इन्फिनिटी ब्रह्मांडो है, और ये जड़ जगत का जितना सारे ब्रह्मांड है इन्फिनिट तो है ही है, चाहे एक तरफ रखा जाए और वैकुंठ जगत का एक धूलिकण को एक तरफ रखा जाए, तुम्हारा दिमाग में आएगा नहीं ये सब बात, बहुत दूर की बात है, क्यों, क्योंकि महाराज ये जड़ जगत है पहले भी बता चुका बहुत बार, दिस मेटेरियल वर्ल्ड इज द परफर्ड परवर्टेड रिफ्लेक्शन ऑफ द ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड, अप्रागित जगत का विकृत प्रतिफलन है यह जगत, बिंब प्रतिबिंब जो मिनिमम फिजिक्स पर है मिनिमम 7, 8, 9, 10 का वो भी जानता है, बिंब प्रतिबिंब रियल एंड अपरेंट वो भी जानता है, इसका कोई कीमत नहीं, अब पूर्ण जगत का एक धूलिकण भी है, पूर्ण जगत का एक धूलिकण भी है वो भी पूर्ण है,
पूर्ण जगत का एक धूलिकण भी है वो पूर्ण है, उसमें कोई अभाव नहीं है। यही जगत में जो कुछ भी है सब अभाव। अपूर्ण जगत का एक धूलिकण का भी कीमत इन्फिनिटी ब्रह्मांडों को एक तरफ रख दो उसका कीमत और ज़्यादा है। क्यों? वैकुंठ जगत का धूलिकण भी पूर्ण है और उपनिषद का बाद है पूर्ण स्वपूर्ण मादायो पूर्ण मेव अवशिष्यते। तुम्हारा मेटेरियल जगत का हिसाब है, तुम्हारा पास 50 केजी चावल है, 20 केजी दे दिया तो 30 केजी रह गया। लेकिन अप्रागित जगत में ऐसा नहीं है, जितना दोगे उतना ही बढ़ेगा, है ना। माधवेन्द्रपुरी बात का भंडारा हुआ था, माधवेन्द्रपुरी बात देख रहा है कि इतना हजारों हजारों रोटी सब दे दिया और गोपाल जी खा रहा है, फिर भी उधर लिखा हुआ है गोपाल का हाथ का स्पर्श से लगता है कि कुछ घटा नहीं, एक ही है। क्यों? गोपाल जी खाया है, फिर भी गोपाल जी पूर्ण पूर्ण जगत का पूर्ण वस्तु, स्पर्श किया तो पूर्ण हो गया। उपनिषद का कहना है कि पूर्ण स्वपूर्ण मादायो पूर्ण मेव अवशिष्यते। पूर्णो माइनस पूर्णो इस पूर्णो, पूर्णो प्लस पूर्ण इस पूर्णो। मैथमेटिक्स पकड़ो, कैलकुलस अगर किसी ने मिनिमम किया है, मिनिमम एडुकेशन कैलकुलस का, वो भी अगर पकड़े वो भी हो जाएगा, वेरी इजी मैथमेटिक्स। इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी इज इक्वल टू इन्फिनिटी, इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी इज इक्वल टू इन्फिनिटी, इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी इज ऑल्सो इन्फिनिटी। पूर्ण जगत का कोई धारणा ही है नहीं, सब दिखावा चल रहा है। चित शक्ति अपरागी जगत का ज्यादा बात बोलने का समय भी नहीं है, अपने समय नहीं दिया है, हम क्या करें। चिन्मय जगत का विन्यास जो है वो चित जगत ट्रांसेंडेंटल अपरागित, और ये माया जगत है जो माया का विकार ये जगत बनके है, समझा मेरा। कौन सी माया? अंतरंगा माया? नो, इस थोड़ी देर पहले हम बताया भगवान का अंतरंगा शक्ति वास्तव शक्ति, भगवान का अंतरंगा शक्ति का बाहर एक दूसरा एक शक्ति है बल बोलकर महसूस होता है, जो वो अंतरंगा शक्ति एब्सेंट हो जाए तो इसका कोई कीमत है नहीं। साइंटिफिक व्याख्या, समझा मेरा बात। तो मतलब क्या है, अंतरंगा भगवान का जो शक्ति है योग माया, इसका जो छाया है ये दुर्गा, इसका छाया है दुर्गा। सृष्टि श्रुति प्रलय साधन शक्ति रेखा छायैव जस्य भुवनानि विवर्ति दुर्गा, सुना है कभी जिंदगी में? नहीं सुना है, मठ बना दिया, खूब खाओ छाना का रसा, पुष्पान्नो एकादशी में खूब खाओ, जाओ हो गया, आहा ठाकुर जी मिल जाएगा। ब्रह्म संगीता है द मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक, प्रमाण है, ब्रह्मा जी कह रहे हैं सृष्टि स्थिति प्रलय साधन शक्ति रेखा छायैव जस्य भुवनानि विवर्ति दुर्गा, ये दुर्गा छाये छाया एव जस्ट लाइक शैडो, ये अपरागी जगत का जो देवी है उसका छाया ये दुर्गा। ये अपरागी जगत जो है ये माया का विकार के द्वारा ये बना हुआ है, सारे धन दौलत धन संपत्ति जो कुछ भी है दुनियादारी का सब कुछ, जिसका पीछे दुनिया भाग रहे हैं, ऑल माया, सारे माया, कुछ भी नहीं है, माया सब माया, इल्यूजन। ये जो माया शक्ति है, इच्छाया शक्ति, ये जगत का जो दुर्गा का आराधना होता है इच्छाया शक्ति है। और कीर्तन में क्या किया भक्तिविनोद ठाकुर लिखा, कुलो देवी जोग माया मोरे की पाकोरी आवरंग संगे तुम्हें विश्वधुरी सुने चे आगम वेदे महिमा तुमार श्रीकृष्ण विमुखे धोरी कराओ संसार श्रीकृष्ण सन्मुख जार भाग्य को में हए तारे मुक्ति दिया करो अशोक अभय। किसका बारे में? जोग माया के बारे में। खोल के कीर्तन का माने देख लेना, अभी टाइम नहीं है सब बोलने का,
तो ये जो है चित शक्ति अप्रागी जगत का बोल दिया, अप्रागी जगत वैकुंठ जगत गोलोक वृंदावन सब अप्रागी जगत है, चित जगत चित शक्ति के द्वारा गठित है। और ये माया शक्ति, ये माइक माइक, ये माइक ब्रह्मांडो इन्फिनिटी ब्रह्मांडो माइक ब्रह्मांडो, और एक शक्ति है जिसका बारे में किसी का जानकारी है नहीं, वो क्या है? जीव शक्ति, इन्फिनिटी जीव, अनंत जीव राशि है जिसका बारे में भगवान गीता में बता दिया, ममैव अंश जीव लोक जीव भूत सनातनः। अर्जुन अनंत जीव राशि है, अनंत जीव सब ये जगत में अपना कर्मफल के अनुसार, कभी राजा कभी प्रजा कभी भिखारी कभी पशु पक्षी चल रहा है। आप ब्रह्म भूमना लोका पुनरावर्तिन अर्जुन, हे अर्जुन ब्रह्मा से लेकर चेटी तक साइक्लिक ऑर्डर में चल रहा है, किसी का कोई स्टेबिलिटी नहीं है, यही तो बोला ना भगवान। बोले देखो मामैव अंश जीव लोके जीव भूत सनातन, ये जीव जो है सब हमारा अंश है, ये जीव जो है सारे इन्फिनिटी जीव सब मेरा अंश है। अरे अंश बोलने का क्या मतलब क्या है? अंश बोलने का क्या मत, अंश बोले तो इसका माने क्या समझा? किसी को पूछो, किसी महाराज को अगर जिसका बाल साफा हो गया उसको पूछो, महाराज अंश बोल के क्या है, इसका माने क्या है, माने क्या है, इसका माने क्या है? ममैव अंश मतलब ठाकुर जी का अंश मतलब एक वस्तु लेके टुकड़ा टुकड़ा करके बना क्या? फॉलो व्हाट आई मीन टू से, अंश बोल के आप क्या समझा? अंश मतलब इस जगत जगत में धारणा है, ये वस्तु इसका अंश है काउंटर पार्ट, यही तो समझा ना। लेकिन अप्राकृत जगत में पहले ही बता दिया ये कंसेप्शन नहीं चलेगा, ठाकुर जी अप्राकृत जगत का है, ये जगत का नहीं, ठाकुर का कोई काउंटर पार्ट होता नहीं, ठाकुर जी का पूर्ण वस्तु का कोई काउंटर पार्ट है वो भी काउंटर होल, इट कैन नॉट बी सो, ये हो ही नहीं सकता। ठाकुर जी का काउंटर पार्ट मतलब आधा है ये नहीं, जबकि हम बोल चुका, हम बोल दिया जी वैकुंठ जगत का एक धूलिकन भी है वो पूर्ण वस्तु है, तो माने तो समझा नहीं महाराज इसका मतलब क्या है। इसका मतलब ये है ठाकुर जी कह रहे हैं वेदांतों में बहुत बार मैं चुपका चर्चा कर चुका, ये तो पहली बार कभी सुना ही नहीं आप लोग, ये सब शक्ति शक्ति मतोर अभेद वेदांतों में बताया, शक्ति और शक्तिमान अभेद है, शक्तिमान का साथ ही शक्ति रहती है, शक्तिमान और शक्ति अलग नहीं है एक जगह, ये अचिंत भेदाभेद तत्व चैतन्य महाप्रभु, कभी समय मिले तो चर्चा होगा इन डिटेल्स। यहां बताया गया भगवान के जो शक्ति है शक्ति का अंश है, जब हम बताया चित शक्ति जीव शक्ति और माया शक्ति तो बोलने का टाइम तो बोल ही दिया, जीव शक्ति बोलने का टाइम तो बोल ही दिया ना क्लियरली, तब भी आप समझ नहीं पाए, चित शक्ति ये जीव शक्ति माया शक्ति माने जीव जो है शक्ति है, ठाकुर जी का शक्ति का अंश है। जैसा सूरज से रोशनी आता है ना, लाइट आता है ना, साइंटिस्ट लोग बोलते हैं फोटोन कणा जस्ट लाइक लाइट पार्टिकल, ये अनंत जीव राशि जस्ट लाइक लाइट पार्टिकल। वेदांतों में बताया गुणात अलगबत, व्हाट इज द क्वालिटेटिव रेफरेंस, सातवां बताया देखो क्वालिटी अगर पूछना चाहो तो क्वालिटी तो होता ही नहीं, क्योंकि जड़ जगत का कोई क्वालिटी हम बताए आत्मवस्तु को समझ लोगे इट्स नॉट पॉसिबल, स्टिल इंडिकेशन कर सकता है लाइक दैट नॉट एग्जैक्टली, इसलिए वेदांतों में बताया गुणात अलग बात, और गुण का विचार करने जाओ तो जस्ट लाइक लाइट पार्टिकल दैट नॉट लाइट पार्टिकल, लाइट पार्टिकल नहीं है जस्ट लाइक लाइट पार्टिकल।
जैसे हम एक उदाहरण, बहुत सारे प्रवचन सुनता है आदमी लोग, एक भी पूछे तो कह नहीं सकेगा। राष्ट्रीय यज्ञ में जब शिशुपाल ने 108 अपराध कर चुका कृष्ण के चरण में, भगवान श्री कृष्ण वादा किया 108 अपराध हम क्षमा कर देंगे। गाली देते देते परेशान हो गया भगवान श्री कृष्ण, कुछ नहीं बोला। अंतिम में काउंट करते करते 108 पहले से ही कर रहा है। जब 108 कंप्लीट हो गया, अपना सुदर्शन चक्र को छोड़ दिया। सुदर्शन जाते जाते क्या किया, शिशुपाल के सामने आया, गला को छेदन करके फेंक दिया, फेंक दिया ना। लेकिन एक बूंद भी खून वो यज्ञ स्थली में नहीं गिरा। नियम है एक बूंद भी ब्लड खून अगर यज्ञ स्थली में गिरा है पूरा यज्ञ खराब हो जाएगा। पहले से शुरुआत कर, यू विल हैव टू स्टार्ट फ्रॉम द बिगिनिंग, ये नियम है। एक बूंद भी खून नहीं गिरा, उल्टा सामान हजारों लाखों लाखों जितना सारे आया था, मनी ऋषियों से लेकर देवता लोग जितना गंधर्व किन्नर मनुष्य लोग जितना है सब देखना शुरू कर दिया। अरे क्या हो रहा है, शिशुपाल का अंदर से एक प्रदीप का मापी के लाइट जा रहा है, ऐसा करके जा, लाइट जस्ट लाइक लाइट जा रहा है प्रदीप का मापी। आ जाके क्या किया, भगवान श्री कृष्ण का चरण का सामने आया, चरण में समा गया। है ना उदाहरण, सुना ही नहीं, अब समझ में आई बात समझ में। जस्ट लाइक लाइट पार्टिकल, नॉट एग्जैक्टली लाइट। आत्मा क्या वस्तु है ये अगर डिफाइन किया जाए, व्याख्या किया जाए, तो ये आत्मवस्तु क्यों आत्मवस्तु बोला गया। नायम आत्मा प्रवचने न लभ्यो न मेधाया न बहु न सूते न, जब बोल दिया तुम्हारा जितना ब्रेन है जितना अर्थ है, नायम आत्मा प्रवचन लभ्यो न मेधाया न बहु न सूते न, बहुत पंडित अर्जुन को, बट यू कैन नॉट रियलाइज दैट आत्मवस्तु इट इज बियॉन्ड ह्यूमन कंप्रिहेंशन, इनकॉन्सेबल। अब जिस बात बोलने के लिए इतना बात बोलना पड़ा उस बात पे आ रहा है, जितना सारे जीवात्मा है अभी ये पक्का हो गया कि भगवान का शक्ति का अंश है ना, शक्ति का अंश है। और उसको शास्त्र में जीव शक्ति बोला गया ना, इन्फिनिटी जीव शक्ति, इन्फिनिटी जीव शक्ति इन्फिनिटी है। और हर जीवों का जो गठन है वो चित गठन है, बाहर में दुर्गंध दूषित ये बॉडी है शरीर है, दुर्गंध दूषित, इसका अंदर में आत्मवस्तु है छुपा हुआ है जिसका खबर किसी को नहीं चलता। गुह्यम विशुद्ध्यम दुर्वध्यम जद्ञात अमृतम अश्नुते, काल बताया था। ये जो आत्मवस्तु है ये दिखाई नहीं जाता, इसको जलाया नहीं जाएगा, इसको सुखाया नहीं जाएगा, गीता में बताया। और ठाकुर जी अर्जुन के बताया, देखो बासांश जीर्णानी जथा विहायो नवानी गृणाति नरो अपराणी, पढ़ा नहीं कभी, पढ़ा नहीं पढ़ा, अरे ABCD है, किंडरगार्टन का टीचिंग सही है। बासांस जीर्णानी यथा विहायो नवानी गिन्नाति नरो अपराणी, अरे अर्जुन कौन किसको मारता है, मारने वाला कोई नहीं है, सब अपना अपना कर्म फल को भोग रहे हैं। जैसे कपड़ा खराब होने का बाद, कपड़ा जब फूटा हो जाता खराब हो जाता तब ये कपड़ा को फेंक कर नया कपड़ा मार्केट से लाते हो, नया कपड़ा पहनते हो, यही बॉडी है। बासांस जीर्णानी यथा विहायो लिविंग, हाँ टॉर्न क्लॉथ्स यू विल हैव टू गेट अ न्यू वन जस्ट लाइक दैट। तुम्हारा ये शरीर बदलते रहेगा, कभी छुटकारा नहीं मिलेगा। जब तक वास्तव साधु के सामने नहीं आओगे कभी आपका छुटकारा नहीं मिलेगा, मिलेगा नहीं। पासांग सी जीर्णानी यथा विहायो नवानी गिरनाती नरो अपराणी, ऐसा ही। तो
तो अनंत काल से जीवात्मा का जो गठन है वो चित गठन है. इन्फिनि फॉर इन्फिनिट पीरियड ऑल इन्फिनिट जीवात्मा ऑलरेडी देयर. नो न्यू प्रोडक्शन ऑफ जीवात्मा. बी केयरफुल. बहुत फॉरेनर लोग क्वेश्चन करता है, बोले महाराज जीवात्मा क्या नया प्रोडक्शन होता है? वाई वेयर इज ऑलरेडी रिजिन जीवात्मा नित्य है, इन्फिनिटी है. वेयर फ्रॉम दिस क्वेश्चन कमिंग इन साइड योर हार्ट? तुम्हारा अंदर में ये प्रश्न कहाँ से आ गया? जबकि शास्त्र में है जीवात्मा इन्फिनिटी है, जीवात्मा अनंत काल से घूम रहा है अपना कर्म फल के अनुसार. जीवात्मा कभी नहीं मरता है, मरता है बॉडी. बासंग से जीर्णानी जैसा भी आयो, यही तो है ना. और जीवात्मा क्या मरेगा? जीवात्मा मरने का क्वेश्चन ही नहीं है, क्योंकि जीवात्मा तो चित वस्तु है. चित वस्तु का कोई विनाश है होता ही नहीं है, कभी विनाश होता ही नहीं. इसका मतलब सिद्धांत तो क्या आया? इन्फिनिटी पीरियड अनंत काल से अनंत जीव राशि अनंत ब्रह्मांड घूम रहा है, और ठाकुर जी भी नित्य है, जीवात्मा भी नित्य है. जीवात्मा मरता नहीं, अनंत काल से घूम रहा है. समझा मेरा? और ये जीवात्मा का बारे में प्रहलाद महाराज का शिक्षा को अनुभव करना बहुत मुश्किल. इससे थोड़ा एक्सप्लेनेशन एक एक पॉइंट को घुमा फिरा के दिखाने का इच्छा है. कल फाइनल कंक्लूजन हम ड्रॉ करके भंगेंगे इधर से. अब समझो ना समझो तुम्हारा बात है. एक्चुअली जीवात्मा का ततस्थ गठन है. तत् यही बोला है, जीव शक्ति. जीव शक्ति को शास्त्रों में बताया गया ततस्था शक्ति. जीव शक्ति को ततस्था शक्ति माना गया, ततस्था शक्ति. समझा नहीं महाराज? समझा नहीं. तट जानते हो, नदी का किनारे तट, समुन्दर का किनारे तट जानते हो ना. तट माने यू कैन इमेजिन वन लाइन इन बिटवीन दिस मेट इन दिस दिस लैंड एंड वाटर. ये पानी और ये जो जमीन है इसका बीच में यू कैन इमेजिन अ फाइन लाइन डिमार्केशन. यू कैन थिंक इसको बोलता है मार्जिनल लाइन. मार्जिनल बोलते हैं ना अंग्रेजी में. इसको ततस्था बोला गया. तमाम जीव जो है इन्फिनिटी जीव, दे आर ऑल इन दिस ततस्था लाइन. दे आर ऑल इन दिस ततस्था लाइन. ये ततस्था जीव ततस्था लाइन में है. क्यों ततस्था बोला? बोले महाराज जीवात्मा ऐसा है जे एक तरफ अनंत ब्रह्मांड जर जगत का जो ब्रह्मांड है, और उसमें माया देवी का जो बिछाया हुआ जाल बिछाया हुआ है, आनंद की जाल बिछाया हुआ ना माया दी. ओ सो मच डेकोरेशन एवरीवेयर, यू आर ऑलवेज अट्रैक्टेड. काल चर्चा करेंगे इस विषय में. खिंचावट है हर वक्त. अगर संत महात्मा की बाग का भी खिंचावट है तो वो साधु कैसे बनेगा? दुनिया का चीज उसका चरण के सामने रख दो, वो ठुकरा देगा, कुछ नहीं देगा. फिर भी डरता है लूट लेने. तो ये जो है तटस्थ शक्ति का मतलब है जीवात्मा जितना सारे है इन्फिनिटी जीव राशि, चित शक्ति जीव शक्ति है जीव शक्ति, ये ततस्था गठन है. बृहद आरण्यक उपनिषद में ये बताया गया. बृहद आरण्यक उपनिषद, उपनिषद 108 है, उसमें बृहद आरण्यक उपनिषद में ये है. ईशो केनो कठो शेतस्वर, ये तो हरिणी है 10-11-12. इसके बाद भी 108 उपनिषद है. इनमें एक है बृहद आरण्यक उपनिषद. इसमें बताया गया जे जीव कैसा है, जैसे एक अगाध जल राशि है, एक नदी किनारा नहीं दिखता है, सुंदर बहुत बड़ा नदी है. इस बड़ा नदी में एक बड़ा सा मछली है, बड़ा सा मछली बड़ा आनंद से तैर रहा है. कभी नीचे जाए, कभी ऊपर जाए, डुबकी लगाए, कभी इस पार जाए, कभी उस पार जाए. खुला है ना, हिस दैट मछली जो है वो फ्री है,
वो इतना बड़ा नदी है, बड़ा आनंद से घूम रहा है, कभी नीचे जाए कभी ऊपर आए, कभी नदी का इस पार आए कभी उस पार आए, वो खुला है आनंद से। बृहदारण्यक उपनिषद में बताया हर जीव दे आर जस्ट लाइक ए फिश, दे हैव देयर प्रिविलेज टू गो हियर एंड देयर अकॉर्डिंग टू देयर ओन whimsical attitude, अपना ख्याल के अनुसार कभी इस पर अब जाए उस पर अब जाए, कौन रुकेगा, चेतन वस्तु है ना। बृहदारण्यक उपनिषद में बताया गया ये तमाम जीवराशि एक कभी चिन्मय जगत का ओर देख रहा है, ठाकुर जी का चिन्मय जगत इस तरफ कभी इस तरफ देख रहे हैं, वो माया जगत है, समझा नहीं मेरा बात। इस तरफ आया तो माया जगत का दिखता है, अरे कितना रौनक है कितना एंजॉयमेंट है, ले ले थोड़ा एंजॉयमेंट चल, और फिर उस तरफ जाए तो चीज जगत का थोड़ा आनंद देख रहा है, अरे तो चीज जगत का आनंद है। इस तरफ ये इस तरफ है, दोनों देखने का प्रिविलेज है, सुविधा है, किसका, जीवात्मा का। कृष्ण भोली से ही जीव अनादि बहिर्मुख, अतएव माया तारे देय संसार आदि दुख। कभी संत महात्मा का संक हो गया ठाकुर जी का कि ब्रह्मांड भूमि ते गुण भगवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद पाए भक्ति लता बीज, बस जब मिल गया सत्संग हो गया तो उसको ठाकुर जी का ओर जाने का इच्छा हो रहा है, खिंचावट आ रहा है, तो गुरु ढूंढ रहा है कहाँ है रियलाइज सोल जिसका चरण में आश्रय लेने से मेरा मंगल ही मंगल बन जाए, तब भजन का शुरुआत होता है। और भजन शुरुआत शुरू करने का बाद भी दे आर सो वीक एनी टाइम दे कैन फॉल डाउन, अपराध करे, शुद्ध गुरु वैष्णव के चरण में हिंसा करे, विद्वेष करे, पॉलिटिक्स करे, तो उसका अधपतन अनिवार्य। व्यासासन में बैठ के बोल रहा हूँ अनिवार्य, किसी बाबा का हिम्मत नहीं है, गुरु जी भी रोक नहीं सकेगा, क्योंकि जीवात्मा जो कर्म फल है भोगना पड़ेगा। दीक्षा का टाइम में तुम्हारा पाप राशि गुरु जी ले लिया, मेरा बात समझा, दीक्षा का समय में तुम्हारा जो पाप है गुरु जी लिया तभी तुम्हारा दीक्षा हुआ, दीक्षा कथा का अर्थ ही समझते नहीं हो, दीक्षा का क्या मतलब है, गोतला तिलक मली लगा दे हो जाए, माला लगा ले तिलक ना, नहीं, दीक्षा का मतलब क्या है, दीक्षा का क्या व्याख्या है, दिव्यो ज्ञान जतो दद्यात कुरियात पापोस्व संशयम, तब गुरु जी आपको पाप ले लिया, लेकिन तू दीक्षा भजन का बहाने में दीक्षा का बहाने में फिर अपराध करना शुरू किया, शास्त्र में लिखा है शूलोपानी शंकर भगवान भी हो गुरु वैष्णव चरण में हिंसा करे विद्वेष करे ही इज गोइंग टू गेट रिजल्ट, नोबडी कैन स्टॉप, लिखा हुआ है चैतन्य भागवत पढ़ो। अगर शंकर भगवान है गलती कर दिया गुरु वैष्णव के चरण में उसको भी भोगना पड़ेगा, तुम्हारा तो बात तो दूर की बात है, जरा सा भी चालाकी मत करो गुरु वैष्णव के साथ, अंतर्जामी है सब जानता है कौन क्या हो रहा है क्या कौन क्या कर रहा है सब जानता है, कुछ नहीं बोलता बोका बन के बैठा है, क्या मतलब है जब लेना देना नहीं है कुछ, क्या कुछ तो दरकार है नहीं, जो जिसका कर्म फल को भोगे, हमारा कुछ टाइम नहीं है, बहुत सारे चीज बताने का है, फिर काल हम फाइनल मतलब कुछ तो जो चीज़ बोला उसका फाइनल थोड़ा कंक्लूजन उपाय भी नहीं है, ये तो बोलते चले तो 6 महीना तक इस टॉपिक का ऊपर। वांछा कल्प दुर्वश्य के पास सिंधुपतिथानंग पावन भविष्ण भ्यो नमो, एक काल से थोड़ा टोन को बढ़ा दो, कला में लगता है थोड़ा दूर हट गया तो आता नहीं, कीर्तन करके छोड़ो। कोई क्वेश्चन है किसी का, एनी क्वेश्चन, विश्वभानु को था, हाँ व्हाट क्वेश्चन यू हैव, हाँ सामने आओ इधर खड़ा हो, तटस्थ शक्ति पे जीव जब खड़ा था हाँ भगवान की शक्ति का एक अंश है बोलके आपके मुकाबले से, हाँ हाँ उस टाइम पे ये बुद्धि क्यों नहीं आ गया भगवान, दैट इज द क्वेश्चन। कुछ दिन पहले इधर आने का 7 दिन पहले
12 पन्ना मैंने लिखा, उसका बाद वॉयस किया, फॉरेन में भेजा। इंटरनेशनल क्वेश्चन, लड़ाई हो रहा है पूरा जगत में इस विषय पर, इसका उत्तर काल हम देंगे, आज थोड़ा बहुत टच कर दें। जीवात्मा का तटस्थ शक्ति भगवान का शक्ति का अंश है, इज श्योर, किंतु उसका गठन इतना सामान्य है, इतना फ्यूटाइल है, जो वो अपने को बचा नहीं पाता। मेरा बात समझा? भगवान चित सूर्य है, भगवान चित सूर्य है, और जीव इतना वीक है, कभी ओसिलेटिंग अवस्था, कभी माया का और कभी सौभाग्य हुआ गुरु वैष्णव का कृपा, तब इधर इतना वीक है, वीक पॉइंट है बहुत। जीवात्मा है शक्ति, लेकिन होने के बावजूद इतना वीक है, उतना जैसे कभी भी खिंचावट इधर आए तो पढ़ सकता है। जैसे अजामिल, अजामिल ब्राह्मण का लड़का है, ठाकुर जी का सालग्राम का पूजा करता है, तुलसी चढ़ाता है, क्या दिमाग खराब हो गया तो एक वेश्वा को दर्शन की, बस तुरंत गिर गया, जबकि लिखा हुआ है बहुत सुंदर, ठाकुर जी का सालग्राम पूजा करता है, पिता माता को सम्मान करता है, अपना बीवी भी है, लेकिन फिर भी खिंचावट उधर आ गया। क्यों? बोले उसका अंदर में, हृदय में जहां तक उसका विचार बना था, दैट वॉज नॉट सफिशियंट टू प्रोटेक्ट हिम। फॉलो व्हाट आई मीन टू से, जहां तक उसका विचार था, लॉजिक है ना, मारे करना नहीं चाहिए, करना नहीं चाहिए, जहां तक था इट वॉज नॉट सफिशियंट टू प्रोटेक्ट हिम। जैसे एक उदाहरण दे दे, महाराज शर्मा जी बड़ा इज्जतदार आदमी है, आपको नहीं बोल रहा हूं, किसी शर्मा जी बहुत इज्जतदार आदमी है, वो कभी किसी से कोई घूस नहीं ले, ब्राइब नहीं लेते हैं, ट्राई टू फॉलो माय पॉइंट, किसी से कभी कोई रिश्वत नहीं लेते। अब एक दफा ऐसा हुआ, एक काम कराने के लिए एक आदमी उसका सामने बोलते चला गया, महाराज आपको हम 50,000 रुपया देंगे, थोड़ा हमारे को नहीं, हम रिश्वत नहीं लेते, 1,00,000 रुपया दे देंगे, चलो चलो कर दो इस काम को, कर दो किसी भी हालत से, हम मर जाएंगे नहीं तो। ऐसा करते करते बढ़ाते बढ़ाते 2,00,000, 4,00,000, 5,00,000, ठीक है देखेंगे हम कर देंगे, ब्रेक हो गया ना। जैसे आप पढ़ाई नहीं, चैतन्य चरितामृत में है, सनातन गोस्वामी जब छुटकारा मिलने का अवस्था था, सनातन वो जेल, जो जेल का सामने खड़ा हुआ था, उसको बोला तुमको इतना स्वर्ण मुद्रा देंगे, वो बातें नहीं सुन रहा है, 100 स्वर्ण मुद्रा देंगे, तो फिर बढ़ाते चल गए उसका लालची वर्ग, ठीक है चलो कर देंगे हम, यही बात है। कल खुला खुला चर्चा होगा, आप देखोगे ये जीवात्मा का क्या दुख है, कितना कष्ट है, क्या मैंने अपना बीवी बच्चा सबको लेकर, क्या ए सबको लेकर चल रहा है ना, इसमें क्या दिक्कत है, क्या क्या मुसीबत आ सकता है, सब काल हम चर्चा करेंगे। काल एक पहले से आना अंतिम दिन है, बाद में आने से उतना रस नहीं मिलता है, शुरुआत में आओ। वांछा कल्पतरुषि के पास।